जो है खुदा ही खिदमत गार उनों को सदा स्वतः ही खुदा और खिदमत अर्थात बाप और सेवा। Those who are खुदाई खिदमतगार, for them खुदा एंड खिदमत, that is the remembrance of the father and his service are always natural. खुदाई खिदमतगार meaning the servants of God. वैसे भी आजकल की दुनिया में कोई किसका कार्य नहीं करता, वह सहयोगी नहीं बनता, तो एक दो को कहते हैं भगवान के नाम से ये काम करो, वह खुदा के नाम से ये काम करो। As such, in today's world, if someone doesn't do someone's work or doesn't cooperate him, they tell each other, do this in the name of God or in the name of Khuda. समझते हैं भगवान के नाम से सहयोग मिल जाएगा। They think they will get help in the name of God. और सफलता भी मिल जाएगी। And also become successful. कोई असंभव कार्य है, बहुत होपलेस बात होती है, तो भी यही कहते हैं भगवान का नाम लो तो काम हो जाएगा। Even if there is an impossible or a hopeless situation, they say, if you take the name of God, your work will be done. इससे सिद्ध क्या होता है? What does this prove? असंभव से असंभव, ना उम्मीद से उम्मीदवार, सारी बाप ने आकर के किए हैं। The father has come and made the most impossible things, the hopeless things hopeful. तब तो अब तक ये कहावत चली आती है। It is only then that this proverb continues till date. परंतु आप सब तो हैं ही खुदाई खिदमतगार। However, all of you are certainly खुदाई खिदमतगार। सिर्फ भगवान का नाम लेने वाले नहीं, लेकिन भगवान के साथ ही बन से कार्य करने वाले हो। You aren't the ones who just take the name of God, but you are those who become the helpers of God and perform elevated tasks. तो ऐसे खुदाई खिदमतगार बच्चों के हर कार्य सफल हुए पड़े। So, all the tasks of such खुदाई खिदमतगार children are already accomplished. खुदाई खिदमतगार बच्चों के कार्य में कोई असंभव बात नहीं हो सकती। There is nothing impossible for the खुदाई खिदमतगार children. सब संभव और सहज है। Everything is possible and easy. खुदाई खिदमतगार बच्चों को विश्व परिवर्तन का कार्य मुश्किल लगता है क्या? Do the खुदाई खिदमतगार children find the task of world transformation difficult? ये तो हुआ ही पड़ा है। It has already been accomplished. ऐसे ही अनुभव होता है ना? You feel this itself, don't you? सदा यही अनुभव करते हो कि ये तो अनेक बार किया हुआ है। You always experience this. We have done this task innumerable times. कोई नई बात नहीं लगती है। You don't find it something new. होगा नहीं होगा कैसे होगा ये क्वेश्चन ही नहीं उठता। Will it happen or not? How will it happen? This question doesn't arise at all. क्यों? Why? क्योंकि बाप के साथ ही हो। It is because you are the companions of the father. जबकि अब तक सिर्फ भगवान के नाम से ही काम हो जाते हैं, तो साथ में कार्य करने वाले बच्चों का हर कार्य तो सफल हुआ ही पड़ा है। As such, until now, the tasks have been accomplished just by taking the name of God. So, all the tasks of the children who work with God have already been accomplished. इसलिए बाप दादा बच्चों को सदा सफलता मूर्ति कहते हैं। This is why बाप दादा always addresses the children as the embodiment of success. सफलता के सितारे अपने सफलता द्वारा विश्व को रोशन करने वाले हैं। The stars of success illuminate the world with their success. तो सदा अपने को ऐसे सफलता मूर्ति अनुभव करते हो? So, do you always experience yourself as such embodiments of success? अगर चलते चलते कभी असफलता व मुश्किल का अनुभव होता है, तो उसका कारण सिर्फ खिदमतगार बन जाते हो। If you ever experience failure or difficulties while moving ahead, its reason is that you just become helpers. खुदाई खिदमतगार नहीं बनते। You don't become खुदाई खिदमतगार। खुदा को खिदमत से जुदा कर देते हो। You separate God, that is खुदा, from service, that is खिदमत। इसलिए अकेले होने के कारण सहज भी मुश्किल हो जाता है। This is why, because of being alone, even an easy task becomes difficult. और सफलता की मंजिल भी दूर दिखाई देती है। And the destination of success also seems to be far. लेकिन तुम्हारा तो नाम ही है खुदाई खिदमतगार। However, your very name is खुदाई खिदमतगार। तो फिर combined को अलग नहीं करो। So, don't separate the combined form.
लेकिन अलग कर देते हो ना। बट यू सेपरेट इट डोंट यू। सदा ये नाम याद रहे तो सेवा में स्वतः ही खुदाई जादू भरा हुआ होगा। इफ यू ऑलवेज रिमेम्बर दिस नेम योर सर्विस विल ऑटोमेटिकली बी फुल ऑफ द मिरेकल ऑफ गॉड। कौन सा नाम? विच नेम? खुदाई खिदमतगार। खुदाई खिदमतगार। सेवा के क्षेत्र में जो भिन्न भिन्न प्रकार के स्व प्रति व सेवा के प्रति विघ्न आते हैं उसका भी कारण सिर्फ यही होता है। जो स्वयं को सिर्फ सेवाधारी समझते हो लेकिन ईश्वरीय सेवाधारी नहीं समझते। दिस इज द वेरी रीजन बिहाइंड द डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑब्स्टेकल्स दैट अराइज इन द सर्विस फील्ड फॉर यू एंड इन सर्विस दैट यू जस्ट कंसिडर योर सेल्फ एज अ सर्विसेबल बट डोंट कंसिडर योर सेल्फ एज द सर्विसेबल वन ऑफ गॉड। सिर्फ सर्विस नहीं गॉडली सर्विस। नॉट जस्ट सर्विस इट इज द सर्विस ऑफ गॉड। इसी स्मृति से याद और सेवा स्वतः ही कंबाइंड हो जाती है। विद दिस वेरी थॉट रिमेम्बरेंस एंड सर्विस बिकम कंबाइंड नेचुरली। याद और सेवा का सदा बैलेंस रहता है। देयर इज ऑलवेज अ बैलेंस बिटवीन रिमेम्बरेंस एंड सर्विस। जहाँ बैलेंस है वहाँ स्वयं सदा ब्लिसफुल अर्थात आनंद स्वरूप और अन्य के प्रति सदा ब्लेसिंग अर्थात कृपा दृष्टि सहज रहती है। वेयर देयर इज द बैलेंस देयर यू योरसेल्फ आर ऑलवेज ब्लिसफुल that is an embodiment of happiness and you always have blessings that is a natural look of favor for others. किसके ऊपर कृपा करूं ये सोचने की भी आवश्यकता नहीं वो ही कृपालु। You don't even need to think whom should I do favor to. You are anyway kind. सदा का काम ही है कृपा करना। It is your constant duty to do favor to others. ऐसे अनादि संस्कार स्वरूप हुए हैं। Have you become the embodiment of such eternal संस्कार? जो विशेष संस्कार होता है वो स्वतः ही कार्य करते रहते। The special संस्कार keep working naturally. सोच करके नहीं करते लेकिन हो ही जाता है। You don't do it intentionally, but it happens naturally. बार बार यही कहते हो मेरे संस्कार ऐसे हैं इसलिए हो गया। You say this repeatedly, my संस्कार are such. This is why it happened. मेरा भाव नहीं, मेरा लक्ष्य नहीं था, लेकिन हो गया। That wasn't my intention. That wasn't my purpose. But it happened. क्यों हो गया? Why did it happen? मेरे संस्कार। It is because it is your संस्कार. कहते हो ना ऐसे? कई कहते हैं हमने क्रोध नहीं किया, लेकिन मेरे बोलने के संस्कार ही ऐसे हैं। You say that, don't you? Many say I didn't become angry. But my very संस्कार्स of speech as such. इसे क्या सिद्ध हुआ? What does this prove? अल्पकालिक संस्कार भी स्वतः ही बोल और कर्म करा लेते हैं। Even the संस्कार्स of a short period of time make you speak and act automatically. तो सोचो अनादि बोल और जो ओरिजिनल संस्कार हैं आप श्रेष्ठ आत्माओं के वो कौन से हैं? So think. What are the eternal words and original संस्कार्स of you elevated souls? सदा संपन्न और सफलता मूर्ति, सदा वरदानी और महादानी, of always being the embodiment of completion and success, of always being the giver of boons and great donor. ये संस्कार स्मृति में रहने से स्वतः ही सर्व के प्रति कृपा दृष्टि रहती है। You naturally have the look of favor for everyone by having the awareness of these संस्कार्स. अल्पकाल के संस्कारों को अनादि संस्कारों से परिवर्तन करो। Reform the संस्कार्स of a short period with the eternal संस्कार्स। तो भिन्न भिन्न प्रकार के भिन्न अनादि संस्कार इमर्ज होने से सहज ही समाप्त हो जाएंगे। So, when different kinds of eternal संस्कार्स emerge, the संस्कार्स of short period will end easily. बाप दादा को अब तक भी बच्चों को स्व परिवर्तन व विश्व परिवर्तन की सेवा में मेहनत देख करके सहन नहीं होता है। बाप दादा कांट बेयर सीइंग द चिल्ड्रन वर्किंग हार्ड फॉर द टास्क ऑफ द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द सेल्फ एंड द वर्ल्ड इवन अंटिल नाउ। खुदाई खिदमतगार और मेहनत अनुभव करे। यू आर खुदाई खिदमतगार एंड यू एक्सपीरियंस हार्डशिप। जब नाम से ही काम निकाल रहे हैं तो आप तो अधिकारी हो। When they can accomplish a task just by taking the name, you are certainly entitled to it. आप लोगों की मेहनत
कैसे हो सकती है? हाउ कैन यू एक्सपीरियंस हार्डशिप? तुम छोटी सी गलती करते हो, वो कौन सी? यू जस्ट मेक अ स्मॉल मिस्टेक, व्हाट इज इट? गलती करते हो, जानते हो ना? यू नो यू मेक अ मिस्टेक, डोंट यू? जानते भी अच्छी तरह से हो, फिर क्यों करते हो? यू ऑल्सो नो इट वेरी वेल, देन व्हाई डू यू मेक इट? मजबूर बन जाते हो। इट इज बिकॉज यू बिकम हेल्पलेस। सिर्फ छोटी सी गलती, मेरा संस्कार, मेरा स्वभाव। यू मेक जस्ट अ स्मॉल मिस्टेक सेइंग माई संस्कार माई नेचर। अनादिकाल के बजाय मध्यकाल के समझ लेते। यू कंसिडर द संस्कार्स ऑफ द मिडिल एज इंस्टेड ऑफ द इटर्नल संस्कार्स टू बी योर्स। मध्यकाल के संस्कार स्वभाव को मेरा संस्कार मेरा स्वभाव समझना, यही तो गलती है ना? टू कंसिडर द संस्कार्स एंड नेचर ऑफ द मिडिल एज टू बी योर्स इटसेल्फ इज अ मिस्टेक, इजंट इट? ये रावण का स्वभाव है, आपका नहीं है। दैट इज द नेचर ऑफ रावण, नॉट योर्स। पराई चीज को अपना मानना, ये गलती करते हैं। यू मेक अ मिस्टेक बाय कंसीडरिंग समवन एल्सेस थिंग टू बी योर्स। मेरा कहने और समझने से मेरे में स्वतः ही झुकाव हो जाता है। बाय सेइंग एंड थिंकिंग समथिंग टू बी योर्स यू डेफिनेटली बिकम इंक्लाइन टुवर्ड्स इट। इसलिए छोड़ना चाहते हुए भी नहीं छोड़ सकते। दिस इज व्हाई यू कांट लीव देम इवन इफ यू विश टू डू सो। समझा क्या गलती करते हो? डिड यू अंडरस्टैंड व्हाट मिस्टेक यू मेक? तो सदा याद रखो, खुदाई खिदमतगार हैं। सो ऑलवेज रिमेम्बर यू आर खुदाई खिदमतगार। मैंने किया? नहीं। आई डिड इट? नो। खुदा ने मेरे से कराया। गॉड मेड मी डू इट।